Dear students, in this video lecture, I am going to start new chapter, that is overhead line insulators. So here we will understand the types and applications of overhead line insulators. Then we will discuss potential distribution over a string of insulators. Then we will discuss the methods of equalizing the potential. And at last, we will discuss string efficiency. This chapter is very much important for the point of view of semester as well as for the point of view of competitive examinations like GATE, ES and other electricity boards. In GATE examinations also, you can expect a numerical question from these topics, especially from string efficiency. So let's see what is insulator. So basically insulators, what do you mean by insulator? Insulator is a material that does not allow to flow of electric current. Now why it is required in overhead transmission lines? We have the supporting towers, we have the supporting poles through which conductors are going, through which the power conductors are connected in the transmission line as well as in distribution line. Now what will happen if you are connecting the transmission with the cross arms? So what will happen? The conductors are carrying current. Now the junction of cross arm and conductor must be insulated. That means if you are using a conductor, that means a conducting material to connect cross arm with the conductor, then what will happen? The current will fall in, current will flow through the cross arm and it will go to ground through poles. Because of that, we have to use a insulating material between the cross arm and power conductor so that there will not be any flow of current from the conductor to the ground. So because of that, we are using insulator. So insulators are used in overhead transmission lines to provide the insulation to the power conductor from the ground. Yani ki power conductor ko insulation provide kara raha hai ground se. That's why insulators are used. Next, let us see, insulators are connected to the cross arm and power conductors are connected to the insulators through the clamp. Of course, the insulators are connected through the cross arms and the power conductors are connected with the help of a clamp through the power through the insulators. Next, the insulators are made of either glazed porcelain or toughened glass. So let us see what is glazed porcelain. Porcelain ka matlab chikni mitti hota hai aur glazed ka matlab chamkila shining porcelain hona chahiye ya fir dusra toughened glass ka bana hota hai. Lekin generally jitne bhi insulators aapko dikhne ko milenge wo sare glazed porcelain ka hota hai. Aap dekhte honge ki jo distribution lines aapke gharon mein gaya hai wahan par aapko white color ka पोल के ऊपर एक इंसुलेटर्स कनेक्टेड दिखाई देता है, तो वो भी इंसुलेटर है. या फिर आप देखते होंगे कि जब ट्रांसमिशन लाइंस को आप देखते होंगे तो वहां पर मैरून कलर का डिस्क जो रहता है, मैरून कलर का डिस्क बहुत सारा कनेक्टेड रहता है ट्रांसमिशन टावर्स में और उससे होकर पावर कंडक्टर को कनेक्ट किया जाता है. वो भी क्या होता है? पोर्सलेन इंसुलेटर होता है, यानी वो चिकनी मिट्टी का बना होता है. अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि पोर्सलेन का क्या क्या कंटेंट होता है. तो पोर्सलेन में तीन चीज होता है. पहला सिलिका, सिलिका का कंटेंट 20% होता है. दूसरा फेल्डस्पर, इसका कंटेंट 30% होता है. फेल्डस्पर एक रॉक के फॉर्म में अवेलेबल होता है, क्रिस्टल्स के फॉर्म में, तो इसका और ये नेचुरल में बहुत अधिक मात्रा में नेचर में पाए जाते हैं. तो ये फेल्डस्पर हो गया. और तीसरा क्ले, क्ले का मतलब होता है चिकनी मिट्टी, तो उसमें 50% क्ले दिया जाता है और इन तीनों मिलाकर पोर्सलेन बनता है. जिस पोर्सलेन का, पोर्सलेन एक इंसुलेटर है, इसका डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ बहुत अधिक है, इसका इंसुलेशन रेजिस्टेंस बहुत अधिक है. सो नाउ लेट अस सी द प्रॉपर्टीज ऑफ एन इंसुलेटर. इंसुलेटर्स की क्या प्रॉपर्टीज होना चाहिए जो इंसुलेटिंग मटेरियल हम लोग यूज कर रहे हैं ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन्स में. सबसे पहला देखिए, इट शुड हैव हाई मैकेनिकल स्ट्रेंथ. Why it should have high mechanical strength? आप देखते हैं जो हमारा पावर कंडक्टर कनेक्ट किया जाता है, पावर कंडक्टर में क्या होता है? टेंशन होता है. दूसरा, पावर कंडक्टर जब आप हमारा एबनॉर्मल कंडीशन से, वेदर कंडीशन ठीक नहीं है, तो वहां पर क्या होता है? विंड फ्लो करता है, वहां पर स्नोफॉल्स होते हैं,
जिसके कारण उसका वेट अधिक बढ़ता है, पावर कंडक्टर्स स्विंग भी करता है विंड में, तो इसके कारण क्या होना चाहिए कि जो हमें ओवरहेड लाइन इंसुलेटर्स होना चाहिए इट्स मैकेनिकल स्ट्रेंथ शुड बी हाई, देन ओनली इट कैन विथस्टैंड ऑल द काइंड्स ऑफ मैकेनिकल स्ट्रेस. सेकेंड वन इज इट शुड हैव हाई डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ. व्हाई इट शुड हैव हाई डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ? डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ मीन्स यू नो दैट बिटवीन द ग्राउंड एंड कंडक्टर देर इज द पोटेंशियल डिफरेंस एंड यू आर कनेक्टिंग इंसुलेटर इन बिटवीन द क्रॉस आर्म एंड कंडक्टर. तो कंडक्टर के कारण क्या होगा, वहां पर कंडक्टर में पोटेंशियल है, पोटेंशियल के कारण वहां पर बहुत ही लार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड वहां पर प्रोड्यूस होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ग्राउंड और कंडक्टर के बीच में प्रोड्यूस होगा. तो उस इलेक्ट्रिक फील्ड को विदस्टैंड करने के लिए क्या होना चाहिए, वहां पर डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ बहुत ही हाई होना चाहिए, यानी इसका डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए, यानी इस मटेरियल से कोई भी करंट किसी भी सिचुएशन में फ्लो नहीं करना चाहिए. जो मैक्सिमम वोल्टेज है उस मैक्सिमम वोल्टेज को विदस्टैंड करना चाहिए इंसुलेटिंग मटेरियल को. दैट्स व्हाई इट्स डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ शुड बी मोर. नेक्स्ट थर्ड पार्ट इज हाई इंसुलेशन रेजिस्टेंस. द ऑफ कोर्स वी नो दैट द रेजिस्टेंस ऑफ ए इंसुलेटर इज वेरी हाई. अगेन हियर वी आर मेंशनिंग द हाई इंसुलेशन रेजिस्टेंस बिकॉज अगेन देयर विल If insulation resistance are not very high, then what will happen? There may be some leakage current between the conductor to ground. So to avoid the leakage current, the insulation resistance should be high. Next is free from impurities. Why it should be free from impurities? If there are impurities, then again this impurities will reduce the dielectric strength. So to maintain the maximum dielectric strength, to achieve the maximum dielectric strength, it must be free from impurities. There should not be any impurities. Next, it is given that it should not be porous. What does it mean? If it is porous, so what is the meaning of porous? Porous means if there is some holes in the material, so because of that hole, through the hole, the air, dust or liquid can easily pass through the material. So there should it should not be porous, it should be completely solid. क्योंकि जब हमारा dust pass हो रहा है, air pass हो रहा है, liquid pass हो रहा है, it means वहाँ पर moisture आ रहा है, वहाँ पर impurities आ रहा है, जिसके कारण again dielectric strength will be reduced. So it should not be porous. Next, it should be free from moisture. Again, if there is moisture, again the dielectric strength will become less or dielectric strength will be reduced. So it must be free from the moisture. Next, the seventh point is electrical and mechanical property must be less affected by temperature. The electrical and mechanical property must be less affected by temperature. What does it mean? Since power conductors are there, so in power conductors are carrying the current and it is connected to the porcelain or it is connected to the insulator. So again there will be the increase of temperature, and if there is increase of temperature and if its electrical properties are affected, it means what? It may be possible that because of temperature your insulation resistance is changing. So agar insulation resistance change kar raha hai to wo property kya honi chahiye? Wo nahi honi chahiye yahan par, yani ki bahut hi kam effect hona chahiye electrical property or temperature se. Next, मैकेनिकल प्रॉपर्टी. मैकेनिकल प्रॉपर्टी का मतलब अगर हमारा टेम्परेचर चेंज हो रहा है तो टेम्परेचर का को चेंज होने के कारण वहां का हमारे मटेरियल का ना शेप चेंज होना चाहिए, ये मटेरियल हमारा एक्सपेंड नहीं होना चाहिए. सो दैट इज द मैकेनिकल प्रॉपर्टी शुड नॉट बी अफेक्टेड बाय टेम्परेचर. सो दिस इज ऑल अबाउट द बेसिक्स ऑफ इंसुलेटिंग मटेरियल. दैट मीन्स वी डिस्कस्ड व्हाट इज इंसुलेटर, इंसुलेटर किस चीज से बना होता है. हमने देखा कि पोर्सलिन और दूसरा टफ एंड ग्लास का यूज किया जाता है. पोर्सलिन में हमने देखा सिलिका होता है, फेल्डस्पार होता है और क्ले होता है, ये तीनों चीज से मिलकर बना होता है. नेक्स्ट हमने देखा कि व्हाट शुड बी द प्रॉपर्टीज ऑफ एन इंसुलेटिंग मटेरियल, यानी इंसुलेटिंग मटेरियल की क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए. नेक्स्ट हम लोग अब डिस्कस आगे करते हैं व्हाट आर द टाइप्स ऑफ इंसुलेटर्स यूज्ड इन पावर सिस्टम. So the types of insulators, there are mainly five types of insulators used in power system line. Pahla hai pin type insulator, second one is suspension type insulator, third one is strain type insulator,
fourth one is shackle type insulator, and fifth one is stay type insulator. So here in this lecture we'll discuss all the insulators one by one. Again we'll also discuss what are the advantages and disadvantages of these different types of insulators, and what are the applications of these types of insulators. So first let us start with pin type insulator. This is the first form of insulator. सबसे पहले pin type insulator का design किया गया था. तो pin type insulator को सबसे पहले देख लें, तो यहां पर देखिए it is used generally up to 11 kV. ये 11 kV voltages तक ही use किया जाता है generally, और maximum we can use it up to 33 kV, और maximum we can use up to 33 kV. Beyond 33 kV voltage, pin type insulators cannot be used. Beyond 33 kV voltage. Why? Because if the voltage are increasing, then the pin type insulators are not economical. Beyond 33 kV voltage. Why it is not economical? हम लोग यहां पर देखें अगर pin type insulator का तो for voltage more than 50 kV यहां पर आपको direct relation मिलेगा, cost is proportional to V^x and where x is also greater than 2. तो हम देख रहे हैं कि operating voltage के square से अधिक इसका proportional cost हो जाता है, जिसके कारण हम लोग pin type insulator को 33 kV से ही अधिक voltage में use नहीं करते हैं. अब हम लोग दूसरा देखते हैं कि इट कंसिस्ट्स ऑफ सिंगल और मल्टीपल सेल्स माउंटेड ऑन ए स्पिंडल. तो अब हम लोग यहां पर देखते हैं पिन टाइप इंसुलेटर को कि पिन टाइप इंसुलेटर किस तरह से बना होता है, पिन टाइप इंसुलेटर का क्या कंस्ट्रक्शन होता है, इस चीज को हम लोग देखते हैं. इट्स कंस्ट्रक्शन इज इंपॉर्टेंट, तभी हम लोग समझ पाएंगे. तो यहां पर देखिए इस तरह से आपको डिफरेंट सेल्स मिलेगा, और यहां पर लास्टली आप देखेंगे ये यहां पर क्रॉस आर्म है, और यहां पर ये मिलेगा हमारा दिस इज सीमेंट, दिस इज कंडक्टर ग्रूव, this is conductor groove and this is cells, ये हमारा metal pin, this is the metal pin, और यहां पर हम देख रहे हैं इसे cross arm पर लगाया गया है, this is the cross arm, इस पर लगाया गया है. Yes, इस शेप को देखिए आप नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स में भी देखते होंगे कि जो आपका पोल्स गया हुआ है स्ट्रीट पर, पोल्स के ऊपर एक क्रॉस आर्म्स लगा रहता है इस तरह से, और उस क्रॉस आर्म पर इस तरह के इंसुलेटर्स को फिक्स किए जाते हैं. जनरली ये व्हाइट कलर का होता है, बहुत ही चमकीला होता है, वही हमारा पिन टाइप इंसुलेटर. और वहां पर सबसे टॉप पर देखिए कंडक्टर ग्रुप बना हुआ है. कंडक्टर ग्रूव का मतलब है यहीं से कंडक्टर पास करता है, इस तरह से यहां पर इस तरह से कंडक्टर को प्लेस किया जाता है, कंडक्टर पास करता है, और इस कंडक्टर को क्या करते हैं यहां पर वायर की मदद से उंड कर देते हैं, इस कंडक्टर को यहां पर वायर की मदद से फिक्स कर देते हैं ताकि ये कंडक्टर यहां पर डिस्प्लेस ना हो. ये हमारा डिफरेंट सेल्स है. तो लिखा हुआ है इट कंसिस्ट ऑफ ए सिंगल और मल्टीपल सेल्स माउंटेड ऑन ए स्पिंडल that is fixed with the cross arms of poles or towers. It consists of a single or multiple cells.
ये हमारे डिफरेंट सेल्स हैं जो कि पॉर्सलेन का बना हुआ है। ये तो सिंगल सेल्स हो सकता है इसमें या फिर ये मल्टीपल सेल्स हो सकता है। तो सिंगल और मल्टीपल सेल्स का कंसेप्ट क्या है, आपका वोल्टेज लेवल कम है आपके पास ये एक सिंगल सेल रहेगा, अगर वोल्टेज लेवल्स अधिक है, अगर हम 11 किलो वोल्ट के वोल्टेज पर यूज कर रहे हैं उस केस में हम लोग क्या करेंगे मल्टीपल सेल्स यहां पर यूज करते हैं। और देखिए इट इज फिक्स्ड विद द सेल्स आर माउंटेड ऑन ए स्पिंडल, स्पिंडल का मतलब एक धुरी होता है, इसी धुरी पर सेल्स को माउंट किया गया है एंड इट इज फिक्स्ड टू द क्रॉस आर्म ऑफ द सपोर्टिंग स्ट्रक्चर सपोर्टिंग टावर। क्लियर, अब दिया गया है मल्टीपल सेल्स आर प्रोवाइडेड टू इंक्रीज द लेंथ सो दैट फ्लैश ओवर वोल्टेज विल बी इंक्रीज्ड। सो व्हाट इज फ्लैश ओवर वोल्टेज, यहां पर मान लेते हैं 11 किलो वोल्ट का ये हमारा पोटेंशियल जा रहा है, ये कंडक्टर है, हियर द पोटेंशियल ऑफ कंडक्टर इज 11 किलो वोल्ट एंड हियर व्हाट इज देयर दिस क्रॉस आर्म इज बेसिकली कनेक्टेड टू पोल्स, ये क्रॉस आर्म यहां पर पोल से कनेक्ट किए गए एंड पोल इज कनेक्टेड टू ग्राउंड। तो अगर हम इस कंडक्टर को देखें तो यहां का पोटेंशियल क्या होगा, यहां का भी पोटेंशियल क्रॉस आर्म का पोटेंशियल जीरो होगा बिकॉज द पोटेंशियल ग्राउंड पोटेंशियल इज जीरो, द पोटेंशियल ऑफ क्रॉस आर्म विल बी जीरो और यहां के टॉप पर पोटेंशियल 11 किलो वोल्ट है। अब कहा गया है कि सेल्स को नंबर ऑफ सेल्स आर इंक्रीज टू इंक्रीज द ओवरऑल लेंथ और इफेक्टिव लेंथ ऑफ दिस इंसुलेटर टू सो दैट फ्लैश ओवर वोल्टेज विल बी इंक्रीज। तो व्हाट इज फ्लैश ओवर वोल्टेज, फ्लैश ओवर वोल्टेज का मतलब होता है वो वोल्टेज जहां पर फ्लैश ओवर होकर हो जाता है, यानी जहां पर कि आर्क प्रोड्यूस हो जाता है, जहां पर कि करंट इससे होकर फ्लो करने लगेगा। तो हमारा टारगेट क्या होना चाहिए कि जब आप डिजाइन कर रहे हो एक इंसुलेटर को तो इस इंसुलेटर को जब आप डिजाइन कर रहे हैं तो यहां पर इस तरह से डिजाइन करिए कि यहां पर फ्लैश ओवर वोल्टेज अधिक हो, अधिक होने का मतलब ज्यादा वोल्टेज पर जाकर फ्लैश ओवर होकर होगा। इसके लिए सबसे अच्छा उपाय क्या है कि अगर इसका इफेक्टिव लेंथ बढ़ा दें तो जितना अधिक लेंथ होता है उतना आपका फ्लैश ओवर वोल्टेज अधिक अप्लाई करना पड़ेगा तभी वहां फ्लैश ओवर होगा। तो इसलिए यहां पर इसका नंबर ऑफ मल्टीपल सेल्स आर प्रोवाइडेड हियर इन द इंसुलेटर। नेक्स्ट इज डिजाइन ऑफ मल्टीपल सेल्स आर इन सच ए वे दैट व्हेन अपर मोस्ट सेल गेट्स वेट ड्यू टू रेन देन लोअर सेल्स विल रिमेन बी ड्राई एंड प्रोवाइड सफिशियंट लीकेज रेजिस्टेंस। यहां पर देखिए कहा जा रहा है कि इस तरह से इसका डिजाइन किया जा रहा है कि अगर हमारा बारिश का समय हो व्हेन इट इज रेनिंग और ये हमारा जो टॉप मोस्ट सेल है, टॉप मोस्ट सेल हमारा क्या हो जाएगा भींग जाएगा यानी ये वेट हो जाएगा, तो टॉप मोस्ट सेल वेट होने के बाद भी हमारा क्या होना चाहिए, जो ये हमारा बॉटम सेल्स है जो लोअर सेल्स है ये हमारा फिर भी क्या होना चाहिए ड्राई होना चाहिए, क्योंकि अगर ये सारा सेल्स वाटर से भींग जाएगा तो फिर क्या होगा इसका लीकेज रेजिस्टेंस कम हो जाएगा और वहां पर क्या होगा करंट कंडक्ट करेगा और वो करंट ग्राउंड से होकर कंडक्ट करेगा विच इज वेरी हैजर्डस। तो इसके लिए हमारा क्या होना चाहिए कि पहला सेल्स का डिजाइन टॉप मोस्ट सेल का इसलिए किया गया है, इस तरह से किया गया है कि यहां पर बाकी के सेल्स भी बारिश में नहीं भींगेंगे, अगर भींगेगा तो सिर्फ टॉप का सेल्स ही बारिश में भींगता है। दूसरी बात यहां पर जो कंडक्टर हमने यूज किया था और उस कंडक्टर जिस मटेरियल का बना हुआ है और हमने जो दूसरा हम फ्लेक्सिबल वायर्स ले रहे हैं इसको विंड करने के लिए, ये वायर भी उसी मटेरियल का होना चाहिए, ये वायर भी उसी मटेरियल का होना चाहिए, नहीं तो आप बारिश के दिनों में कार्बन जैसा प्रॉब्लम देखते हैं वो आपको देखने को मिलेगा। क्लियर, तो ये रहा इसके डिजाइन ऑफ सेल्स की बात। तो सेल्स के बाद नेक्स्ट इसमें आप टर्म देखिए, इसका यूज हम लोग देख चुके हैं 11 केवी मैक्सिमम 33 किलो वोल्ट तक ही किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखें यहां पर तो जो हमारा पिन टाइप इंसुलेटर होता है इसके सेल्स को देख लिए, इसका हम लोग लीकेज रेजिस्टेंस देख लिए, इसका हम लोगों ने लीकेज रेजिस्टेंस देख लिया। अब देखिए यहां पर पावर कंडक्टर को हमने देख लिया कि पावर कंडक्टर पासेस थ्रू द ग्रूफ, पावर कंडक्टर पासेस थ्रू द ग्रूफ विच इज टाइड विद द हेल्प ऑफ फ्लेक्सिबल वायर्स और इसका कॉस्ट हम लोग देख लिए कि कॉस्ट इज प्रोपोर्शनल टू वी टू द पावर एक्स
फॉर वोल्टेज ग्रेटर देन 50 किलो वोल्ट। तो नेक्स्ट हम लोग यहां पर देख रहे हैं एक पार्ट और कि यहां पर सीमेंट का यूज किया गया है। यहां पर देखते हैं, यहां देखिए आपने सीमेंट का यूज किया है, सो व्हाट इज द यूज ऑफ सीमेंट हियर। और सीमेंट हर में यूज किया जाता है, सीमेंट का यूज क्या है? सीमेंट इज यूज्ड बिटवीन पोर्सलिन, बिटवीन पोर्सलिन एंड मेटल पिन दैट सो दैट द पोर्सलिन मटेरियल will not be damaged by expansion or contraction। यानी अगर इसे डायरेक्टली मेटल से हम लोग अटैच करते हैं तो मेटल के कारण क्या होगा कि अगर इसमें थोड़ा भी एक्सपेंशन या कॉन्ट्रेक्शन होगा हमारा डिफरेंट टेम्परेचर या अलग अलग वेरिएशंस के कारण, तो वो क्या होगा यहां पर, ये डैमेज हो जाएगा। जो पोर्सलिन हमारा है, ये पोर्सलिन हमारा इजिली डैमेज हो जाएगा। तो इस डैमेज को रोकने के लिए यहां पर बीच में सीमेंट का यूज किया गया है। अगर हम सीमेंट का यूज करते हैं तो ये हमें यहां पर एक्सपेंशन या कॉन्ट्रेक्शन जो भी होगा उस केसेस में भी इस मटेरियल को हमें डैमेज होने के लिए नहीं देगा। सो दैट इज द यूज ऑफ सीमेंट। नेक्स्ट एक डिसएडवांटेज इसका है, एक तो हम लोग इसका देख चुके हैं कि ये हमें यूज किया जाएगा 11 kV और अप टू 33 kV, तो इसे हम डिसएडवांटेज नहीं कर सकते। डिसएडवांटेज जो हमारा मेन है यहां पर, डिसएडवांटेज को अगर हम देखें तो मेन डिसएडवांटेज है हमारा कि इसका मैकेनिकल स्ट्रेस ज्यादा होता है। डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज ऑफ पिन इंसुलेटर, इट हैज हाई मैकेनिकल स्ट्रेस, इट हैज हाई मैकेनिकल स्ट्रेस। इसका मैकेनिकल स्ट्रेस हाई क्यों होता है? क्योंकि यहां पर देखिए, हमें कंडक्टर को हमने इसे फिक्स कर रखा है क्रॉस आर्म पर और इस पर कंडक्टर जा रहा है, तो जब भी कंडक्टर हल्का स्विंग करेगा विंड के कारण, आइस लोडिंग के कारण, तो वो कंडक्टर क्या करेगा, पूरा का पूरा इसी पर इफेक्ट करेगा, इसी पर वेट लगाएगा, जिसके कारण इसका मैकेनिकल स्ट्रेस अधिक होता है। दिस इज द डिसएडवांटेज ऑफ पिन इंसुलेटर। अब नेक्स्ट हम लोग दूसरा यूज देखते हैं। दूसरा है हमारा सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर, सेकेंड इज सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इन द सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर वी आर गोइंग टू डू मेनी डेराइवेशंस एंड देयर विल बी मेनी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस ऑन सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर। तो यहां पर हम लोग देखते हैं सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर क्या है। सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर क्या है? आप जब ट्रांसमिशन टावर्स को देखते होंगे, जितने बड़े बड़े ट्रांसमिशन टावर्स हैं, उस ट्रांसमिशन टावर्स में देखते होंगे क्रॉस आर्म्स लगा हुआ है। इस क्रॉस आर्म्स के बाद आप देखते होंगे यहां पर बहुत सारे डिस्क का एक स्ट्रिंग बना हुआ है, और इस स्ट्रिंग के बाद आप देखते होंगे यहां पर पावर कंडक्टर जा रहा है, यहां पर पावर कंडक्टर जा रहा है। दिस इंसुलेटर इज कॉल्ड सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर। दिस इंसुलेटर इज कॉल्ड सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर। दिस टाइप ऑफ इंसुलेटर इज कॉल्ड सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर। तो सबसे पहले अगर हमें लिखें, इट कंसिस्ट ऑफ मल्टीपल डिस्क ऑफ पोर्सिलेन
connected in a vertical string, and conductor is tied with the lower disc, it is connect, it consists of multiple discs of porcelain and connected in a vertical string and conductor is tied with the lower disc. तो ये रहा हमारा जो शेप हमें दूर से दिखता है सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर का, उसको हमने बनाया. अब देखते हैं एक्चुअली सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर किस तरह से बना होता है. अब हम लोग यहां पर एक्चुअल शेप देखते हैं सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर का. देखिए किस तरह से बना होता है. ये देखिए डिस्क रहता है, देखिए यहां पर दिस इज द डिस्क, ये हमारा, और यहां पर मेटल पिंस है, दीज आर द मेटल पिंस, और इसे कहा जाता है अपर डिस्क and this is the lower disc, ये हमारा power conductor, तो हम लोग इसके operation को समझते हैं. यहां पर हमारे पास multiple disc है और यहां पर सारे disc को क्या किया जाता है, string में एक string के through connect कर दिया जाता है. और यहां पर देखिए सबसे खास बात होती है, यहां पर मेटल पिंस लगे होते हैं, वहां से इस डिस्क को आप आसानी से खोल सकते हैं. तो अब देखिए इसका फंक्शन क्या होता है. इच डिस्क कैन विथ स्ट्रेंथ अप टू 11 केवी वोल्टेज. Each disc can withstand up to 11 kV voltage. यानी हमें अगर 11 kV का एक transmission conductor गुजारना है तो वहां पर हम लोग एक disc लगाएंगे, that will be sufficient. क्योंकि एक disc हमारा 11 kV का voltage withstand कर लेगा. अगर हमारे पास voltage अधिक है तो voltage अधिक होने का मतलब क्या है, अगर हमारे पास suppose 132 kV voltage है, तो इफ 132 kV ट्रांसमिशन वोल्टेज है, वी हैव टू फाइंड द नंबर ऑफ रिक्वायर्ड डिस्क. तो यहां पर हम क्या कहेंगे, नंबर ऑफ रिक्वायर्ड डिस्क अगर हम कैलकुलेट करें तो यहां पर हम सिंपली क्या करेंगे, 11 से डिवाइड कर देंगे, दैट इज इक्वल टू 12. सो देयर विल बी टोटल 12 नंबर ऑफ डिस्क. इस तरह से एक स्ट्रिंग में 12 नंबर ऑफ डिस्क हैंग किया रहेगा और उसके नीचे पावर कंडक्टर जाएगा. तो अगर आप ट्रांसमिशन लाइन को दूर से देख रहे हैं और वहां पर अगर आप इस नंबर ऑफ डिस्क को गिन पाए तो वहां से आप ट्रांसमिशन लाइन की रेटिंग बता सकते हैं, उसकी वोल्टेज रेटिंग बता सकते हैं कि व्हाट इज द वोल्टेज रेटिंग ऑफ दैट ट्रांसमिशन लाइन. यू हैव टू सिंपली काउंट द नंबर ऑफ डिस्क, तो वहां से आप ये नंबर ऑफ बतला सकते हैं. नेक्स्ट क्या है, इट इज यूज्ड अप टू 765 kV ट्रांसमिशन, यानी जो हाईएस्ट एसी ट्रांसमिशन है वहां तक इसे हम लोग आसानी से यूज कर सकते हैं. अगर ट्रांसमिशन वोल्टेज इससे भी बियॉन्ड जाता है, इससे भी बियॉन्ड हम इसे यूज कर सकते हैं. इसकी एक और एक खास बात है, मान लेते हैं हमारे पास जो ट्रांसमिशन लाइन था उस नंबर ट्रांसमिशन लाइन की कैपेसिटी थी 400 kV ट्रांसमिशन लाइन हमारा जा रहा था.
अब हमें क्या करना है कि इसी इंसुलेटर को हटाकर एक ऐसे ट्रांसमिशन लाइन में लगाना है जहां पर कि जहां पर वोल्टेज है 765 किलो वोल्ट ट्रांसमिशन वोल्टेज है। हम लोग क्या करेंगे, सिंपली द नंबर ऑफ डिस्क को क्या करेंगे, और नंबर ऑफ डिस्क को यहां पर कनेक्ट कर देंगे मेटल पिन के साथ, जिससे कि हम लोग यहां पर ट्रांसमिशन लाइन की रेटिंग बढ़ा सकते हैं, ट्रांसमिशन कंडक्टर की रेटिंग बढ़ा सकते हैं। क्लियर। दूसरा एक एडवांटेज इसका देखिए, एक और इसका सबसे मोस्ट जो सबसे बढ़िया एडवांटेज है, यहां पर देखिए कहा जा रहा है कि जो ये कंडक्टर देखिए इसके साथ लगा हुआ है और ये मेटल पिन के सहारे लगा गया है, तो जब कंडक्टर्स में यहां पर विंड आता है, विंड आइस लोडिंग या कोई भी कंडीशन होता है जिससे कि कंडक्टर्स स्विंग करता है, तो इस कंडक्टर के साथ साथ ये पूरा स्ट्रिंग भी स्विंग करता है। दिस स्ट्रिंग इज फ्री टू स्विंग विद द कंडक्टर। यहां पर लिखिए द स्ट्रिंग इज फ्री टू स्विंग विद द पावर कंडक्टर। इस पावर कंडक्टर के साथ ये स्ट्रिंग आसानी से स्विंग कर जाता है, और जब ये इसके साथ स्विंग करेगा तो क्या होगा कि मैकेनिकल स्ट्रेस, यानी कि इसका मैकेनिकल स्ट्रेस बहुत ही कम होगा, क्योंकि अगर ये फिक्स रहता, एक जगह फिक्स किया रहता और अगर कंडक्टर स्विंग कर रहा होता तो इस पर मैकेनिकल स्ट्रेस ज्यादा पड़ता, लेकिन जब ये कंडक्टर के साथ ये खुद स्विंग कर जा रहा है तो वहां पर क्या होगा कि मैकेनिकल स्ट्रेस बहुत ही कम होगा। तो यहां पर लिखिए हैंस इट हैज लेस मैकेनिकल स्ट्रेस। तो इसको हम लोग कहां यूज करते हैं, स्ट्रेट रन ट्रांसमिशन लाइन्स में इसको यूज करते हैं अप टू 765 किलो वोल्ट वोल्टेज। तो दिस इज योर सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर। तो नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं, थर्ड वन इज स्ट्रेन टाइप इंसुलेटर। सो व्हाट्स द मीनिंग ऑफ स्ट्रेन, आप लोग मैकेनिकल स्ट्रेस एंड स्ट्रेन पढ़े होंगे, यानी स्ट्रेन का मतलब क्या होता है, टेंशन होता है। तो आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये एक ऐसा इंसुलेटर यूज किया जा रहा है जो कि हाई टेंशन कंडीशन में यूज किया जा रहा होगा, दैट इज योर स्ट्रेन इंसुलेटर, या इसे टेंशन इंसुलेटर भी कहा जाता है, स्ट्रेन इंसुलेटर। तो ये स्ट्रेन इंसुलेटर क्या है, व्हाट इज स्ट्रेन इंसुलेटर, इट इज सिमिलर टू सस्पेंशन, इट इज सिमिलर टू सस्पेंशन टाइप ऑफ इंसुलेटर, इट इज सिमिलर टू सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर। द डिफरेंस इज दैट स्ट्रिंग इज प्लेस्ड वर्टिकल इन केस ऑफ स्ट्रेन इंसुलेटर। द डिफरेंस इज दैट स्ट्रिंग इज प्लेस्ड वर्टिकल इन केस ऑफ स्ट्रेन इंसुलेटर, यानी कि ये हमारा स्ट्रिंग इस तरह से प्लेस किया जा रहा है और ये हमारा क्या होगा, पावर कंडक्टर होगा, दिस इज द पावर कंडक्टर। तो यहां पर आप देख सकते हैं स्ट्रिंग इज प्लेस्ड हॉरिजेंटल, यहां पर स्ट्रिंग को क्या किया गया है, हॉरिजेंटल प्लेस किया गया है, स्ट्रिंग इज प्लेस्ड हॉरिजेंटल इन केस ऑफ स्ट्रेन इंसुलेटर। वहां पर हमने देखा था इस स्ट्रिंग को वर्टिकल प्लेस किया गया था, तो इसका क्या एडवांटेज होता है हॉरिजेंटल प्लेस करने का, बेसिकली इट इज यूज्ड वेयर द टेंशन इज मोर, इट इज यूज्ड वेयर इज द टेंशन इज मोर सच दैट एंगल टावर्स
कि जहां जहां एंगल टावर्स हैं वहां पर हम लोग इस इंसुलेटर का यूज करते हैं, स्ट्रेंथ इंसुलेटर का। एंगल टावर्स के अलावा एट द जंक्शन ऑफ ओवरहेड लाइंस एंड अंडरग्राउंड केबल्स, इट इज यूज्ड वेयर द टेंशन इज मोर, सच दैट एंगल टावर्स एंड जंक्शन ऑफ ओवरहेड लाइंस एंड अंडरग्राउंड केबल्स। तो जहां पर टेंशन अधिक हो, जहां पर भी थोड़ा सा घुमाव हो, जहां पर बेंड करना हो, उन सारे जगहों पर हम लोग यूज करते हैं इसका, स्ट्रेंथ इंसुलेटर्स का। आगे जहां कहीं रोड क्रॉसिंग्स हो, यानी जहां पर भी टर्न करना हो हमें पावर कंडक्टर्स को, ट्रांसमिशन लाइन को, वहां पर इस इंसुलेटर का यूज किया जाता है, स्ट्रेंथ टाइप ऑफ इंसुलेटर। तो यहां पर चूंकि टेंशन अधिक है इसलिए इसका नाम स्ट्रेंथ इंसुलेटर है। क्लियर। अब हम लोग एक डिफरेंस समझते हैं। क्या डिफरेंस है? यहां हम लोग लिख रहे हैं टाइप ऑफ इंसुलेटर, यहां हम लोग टाइप ऑफ इंसुलेटर लिख रहे हैं, यहां पर हम लोग लिख रहे हैं पोजीशन ऑफ स्ट्रिंग, और दूसरा हम लोग लिख रहे हैं पोजीशन ऑफ डिस्क। टाइप लिख रहे हैं, पोजीशन ऑफ स्ट्रिंग लिख रहे हैं, पोजीशन ऑफ डिस्क ले रहे हैं। तो हमें पहला टाइप में लिख रहा हूं यहां पर सस्पेंशन टाइप, फर्स्ट टाइप इज सस्पेंशन टाइप, एंड सेकेंड वन इज स्ट्रेंथ टाइप। फर्स्ट इज सस्पेंशन टाइप एंड सेकेंड इज स्ट्रेंथ टाइप। तो हम लोग समझते हैं कि पोजीशन ऑफ स्ट्रिंग, तो स्ट्रिंग के बारे में हमने देखा था कि सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर में स्ट्रिंग क्या था, वर्टिकल था, तो यहां पर पोजीशन है वर्टिकल। लेकिन इन द केस ऑफ स्ट्रेंथ टाइप इंसुलेटर हम लोगों ने क्या देखा, यहां पर पोजीशन ऑफ स्ट्रिंग क्या है, हॉरिजॉन्टल है, पोजीशन ऑफ स्ट्रिंग इज हॉरिजॉन्टल इन दिस कंडीशन इन स्ट्रेंथ टाइप इंसुलेटर। नेक्स्ट कम टू पोजीशन ऑफ डिस्क। तो जब हमने सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर लिया था तो यहां पर क्या था, हमारा स्ट्रिंग जब वर्टिकली प्लेस है तो डिस्क क्या था, डिस्क इस तरह से हॉरिजॉन्टली लगा हुआ था, तो डिस्क का पोजीशन यहां पर हॉरिजॉन्टल था, पोजीशन ऑफ डिस्क इज हॉरिजॉन्टल। और यहां पर देख रहे हैं पोजीशन ऑफ डिस्क क्या है, स्ट्रिंग टाइप इंसुलेटर में स्ट्रिंग इज हॉरिजॉन्टल, डिस्क पोजीशन इज वर्टिकल, पोजीशन ऑफ डिस्क इज वर्टिकल। ये आपको इंटरव्यू में अगर पूछा जाए इस तरह से चीजें, तो आप आसानी से बतला सकते हैं इस टेबल की मदद से। सो दिस इज ऑल अबाउट स्ट्रेंथ इंसुलेटर्स, और ये भी 765 किलो वोल्ट तक के वोल्टेज के लिए अप्लाई किया जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर। अब नेक्स्ट हम लोग आगे डिस्कस करते हैं फोर्थ टाइप, दैट इज सेकंड टाइप इंसुलेटर। फोर्थ टाइप जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो है हमारा सेकंड टाइप इंसुलेटर। तो सेकंड टाइप इंसुलेटर क्या है, सेकंड टाइप इंसुलेटर का हम लोग कहां यूज करते हैं, फोर्थ वन इज सेकंड टाइप इंसुलेटर, फोर्थ वन इज सेकंड टाइप इंसुलेटर। तो सेकंड टाइप इंसुलेटर का अगर हम डायग्राम देखें तो ये देखिए सेकंड टाइप इंसुलेटर कुछ इस तरह से बनाया जाता है, यहां पर ये है सेकंड टाइप इंसुलेटर। यहां पर देखिए सेकंड टाइप इंसुलेटर कैसे बनाया जाता है, दिस इज द सेकंड टाइप इंसुलेटर। यहां पर पिन रहता है, यहां भी एक पिन रहता है, और इस पिन से क्या किया जाता है, दिस इज सेकंड टाइप इंसुलेटर। इसे कहां यूज किया जाता है, इट इज यूज्ड इन डिस्ट्रीब्यूशन लाइन्स अप टू 11 किलो वोल्ट वोल्टेज। इट इज यूज्ड इन डिस्ट्रीब्यूशन लाइन्स अप टू 11 किलो वोल्ट वोल्टेज। दूसरा कहा जाता है, इट इज अवेलेबल
in horizontal as well as in vertical position. ये horizontal और vertical दोनों position में available होता है और दोनों position में use किया जाता है. अब तीसरा देखना है कि इसका यूज होता क्या है. हमने डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस बतला दिया. डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस में हमने बतलाया पिन टाइप इंसुलेटर भी यूज किया जाता है, इस इंसुलेटर को भी यूज किया जाता है. तो इस इंसुलेटर का हम लोग कहां यूज करेंगे, तो इस इंसुलेटर का यूज हो जाता है, इट इज यूज्ड वेयर नॉर्मल इंसुलेटर्स कांट बी used. It is used where normal insulators cannot be used. इस चीज को हम लोग समझते हैं कि normal insulators cannot be used. इसका क्या मतलब है? यानी अगर हमारा पर कहीं रेलवे क्रॉसिंग है, एग्जाम्पल ले रहे हैं हम लोग, रेलवे क्रॉसिंग है, रेल रोड क्रॉसिंग, हाँ रेलवे क्रॉसिंग है, रेलवे क्रॉसिंग है, या फिर हम लोग देख रहे हैं कि कहीं पर डेड एंड है जहां पर कि खत्म हो जा रहा है, या फिर कहीं पर टर्निंग है, कहीं पर भी टर्न है जहां पर कि हमें दो पोल्स देखिए इस तरह से दिए रहेंगे. दिस इज द फर्स्ट पोल, दिस इज द सेकेंड पोल. यहां पर आपको देखिए देखिए यहां पर पहला पोल है, इससे कंडक्टर इस तरह से गया है, दूसरे पोल से कंडक्टर इस तरह से गया है, दिस इज द कंडक्टर. तो यहां पर क्या होगा, ये जो हमारा है इंसुलेटर, यही इंसुलेटर हमारा है सेकंड टाइप इंसुलेटर. दिस इंसुलेटर इज सेकंड टाइप इंसुलेटर. ये हमारा सेकंड टाइप इंसुलेटर है और ये हमारा पोल है और यहां पर एक जम्पर की मदद से कंडक्टर को कनेक्ट किया गया है. एक जम्पर की मदद से कंडक्टर को कनेक्ट किया गया है, यानी कि यहां कुछ इस तरह का रहा होगा इंसुलेटर, इसमें यहां पर कंडक्टर को इस तरह से बांध दिया गया होगा. द कंडक्टर हैज बीन टाइड विद दिस इंसुलेटर यहां पर. और यहां देख रहे हैं कि आपका दूसरा पोल है, दूसरा पोल ठीक इसका रेप्लिका है, वहां पर एक कंडक्टर इस तरह से जा रहा है. मान लेते हैं हमारा लाइन इस तरह से जा रहा है स्ट्रीट, अब इस स्ट्रीट को यहां से 90 डिग्री टर्न कराना है, यहां पर इस स्ट्रीट को 90 डिग्री टर्न कराना है. तो हम लोग क्या करेंगे, उस पोल्स में इस तरफ ये कंडक्टर लगाएंगे, दूसरी तरफ फिर से ये इंसुलेटर लगाएंगे और उस इंसुलेटर को इस तरह से कंडक्टर से टाई किया जाएगा और जम्पर की मदद से, जम्पर की मदद से आप वहां पर पोल्स को, दोनों कंडक्टर्स को कनेक्ट करेंगे जहां से इलेक्ट्रिकल कनेक्शन मिल पाएगा. सो दैट इज योर सेकंड टाइप इंसुलेटर. अब लास्ट इंसुलेटर हम लोग देखते हैं, स्टेट टाइप इंसुलेटर. लास्ट इंसुलेटर इज स्टेट टाइप इंसुलेटर. तो हम लोग स्टेट टाइप इंसुलेटर को समझते हैं कि स्टेट टाइप इंसुलेटर क्या है. दिस इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ इंसुलेटर, स्टेट टाइप इंसुलेटर. तो स्टेट टाइप इंसुलेटर क्या है, दिस इज द मोस्ट कॉमन टाइप इंसुलेटर. तो यहां पर स्टेट टाइप इंसुलेटर को समझने के लिए देखिए क्या है, हमें देखना पड़ेगा सबसे पहले कि स्टे वायर को समझना पड़ेगा. देखिए ये हमारा पोल है, दिस इज ग्राउंड. यहां पर देखिए एक क्रॉस आर्म है, दिस इज द क्रॉस आर्म. और इस क्रॉस आर्म से होकर देखेंगे हमारा ये पावर कंडक्टर इस तरह से जा रहा है, दिस इज द कंडक्टर, दिस इज द कंडक्टर. आप देखते होंगे कि यहां से एक वायर इस तरह से, एक वायर है यहां पर इस तरह से सपोर्ट किया जा रहा है. यहां पर इसे कंक्रीट कहा जाता है, कंक्रीट से यहां पर क्या किया जाता है, इसमें सफिशियंट वेट हो जो इस पोल को सपोर्ट करे. तो यहां पर इसी वायर को कहा जाता है, दिस वायर इज कॉल्ड स्टे वायर, दिस वायर इज कॉल्ड स्टे वायर. और यहां पर जो इंसुलेटर का यूज किया जाता है, दिस इंसुलेटर इज कॉल्ड स्टे इंसुलेटर. Why this insulator is used here? This insulator is used because यहां पर लीकेज करंट होता है, यहां पर I लीकेज होता है. तो लीकेज करंट
को कम करने के लिए, मिनिमाइज करने के लिए यहां पर दो वायर्स के बीच में एक इंसुलेटर लगाए जाते हैं, दिस इज कॉल्ड स्टे इंसुलेटर। तो यहां पर देखिए, लिखिए दिस इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ इंसुलेटर, दिस इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ इंसुलेटर, ये आपको हर जगह देखने को मिलेगा। यहां पर क्या कहा जाता है, इट इज कनेक्टेड बिटवीन स्टे वायर्स, इट इज कनेक्टेड बिटवीन स्टे वायर्स। तो आज हमने हर तरह के इंसुलेटर्स को समझ लिया कि कौन कौन से डिफरेंट इंसुलेटर हैं। इसके अलावा एक पोस्ट इंसुलेटर होता है। तो पोस्ट इंसुलेटर बेसिकली जो हमारे पास पिन इंसुलेटर है, पिन इंसुलेटर का ही मॉडिफाइड इंसुलेटर है, दैट इज पोस्ट इंसुलेटर। तो आज हम लोगों ने सारे इंसुलेटर को समझ लिया। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से हम लोग डिस्कस करेंगे वहां पर कि पोटेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन अक्रॉस द डिफरेंट डिस्क ऑफ द स्ट्रिंग इंसुलेटर या फिर सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर।